السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حامدا ومصليا ومسلما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم صلوا على الحبيب الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا حضرات گرامی وقار ابھی عرص سرکار تاج الشریعہ نور اللہ مرقدہ بڑے عمدہ اور شاندار طریقے سے منعقد ہوا اور ساری تقریبات بڑی کامیاب رہیں اس میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والا جو کام ہوا وہ مرکز اہل سنت کا پیغام قوم مسلم کا نام جس میں پوائنٹ نمبر 9 میں یہ بیان کیا گیا کہ جس طرح مسلمانوں کے لیے کافر حربی نقصان دہ ہیں اسی طریقے سے غستاخان رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ بھی جو ہے کم نقصان دہ نہیں ہے اس لیے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے جو غستاخ وہابیہ دیابنا ہیں ان کے نکاح میں ہرگز اپنی بیٹیوں کو نہ دیا جائے یہ کلپ پھر تھانوی فکر رکھنے والے لوگوں کے بیچ پہنچ گئی اور ایک صاحب جن کو میں نے رمضان سے پہلے انہی کے گھر کے اندر دلائل کے ذریعے ان کی فسفسی اور کمزور دلیلیں اور ان کی بیجا گفتگو کے قبرستان میں دفن کر دیا تھا وہ ایک بار پھر جو ہے تھوڑی سی رمق لے کر سوشل میڈیا کی دنیا میں اٹھائے اور انہوں نے پوائنٹ نمبر 9 کو اٹھا کر یہ کہا کہ آخر یہ بتائیں کہ نفرت ہم پھیلاتے ہیں یا بریلوی پھیلاتے ہیں سب سے پہلے میں یہ عرض کروں گا کہ اس کا جو اسٹیٹس لگایا ہے اس اسٹیٹس میں کہا ہے کہ بریلویوں کو رضا خانیوں کو مرچی لگی الحمدللہ رب العالمین ہم سب شیر دل لوگ ہیں اس طرح کے بیجا کمنٹس اور بےہودہ باتوں کا ہم پر بفضل ہی تعالیٰ کوئی اثر نہیں ہوتا اس لیے کہ حق کے خلاف بھونکنے والے آپ کو بے شمار مل جائیں گے لیکن حق اپنی جگہ قائم و دائم رہتا ہے اب میں یہ عرض کروں گا کہ کیا حق اور باطل کے درمیان امتیاز پیدا کرنا صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط بتانا اگر نفرت پھیلانا ہے تو ان نام نہاد مولویوں اور ان نام نہاد مسلمانوں سے میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ پھر قل جاء الحق وزاق الباطل کا کیا مطلب ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کا کیا مطلب ہے اور اگر حق اور باطل کے درمیان خط امتیاز کھینچنا اور فرق بتانا اگر نفرت پھیلانا ہے تو پھر سورہ منافقون کے بارے میں کیا کہا جائے گا جس میں اللہ رب العزت نے فیصلہ کن بات ارشاد فرماتے ہوئے کہا جب عبداللہ ابن ابی منافق نے رسول کریم علیہ السلام کے صحابہ اکرام کے درمیان اختلاف ڈلوایا تھا وہ جو تھا بنام مسلمان تھا اور تم جیسی ہی فکر رکھتا تھا رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے درمیان اختلاف پڑوایا اور اس کے قول کی حکایت رب نے کی یقولون لئن رجعنا الی المدینہ لیخرجن الاعز منہا الاضل یعنی جو حضرات مہاجرین تھے ان کو اس نے ذلیل ترین کہا تھا اور جو حضرات انصار تھے ان کو عزت تری عزت والا کہا تھا محترم کہا تھا یعنی اس طریقے سے فرق ڈالنے کی کوشش کی میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معاملے کو پوری طرح سنبھالا اور اس کے بعد قرآن پاک کی آیت کریمہ نازل ہوئی وللہ العزۃ ولرسولہ وللمومنین ولکن المنافقین لا یعلمون اگر حق اور باطل کے درمیان خط امتیاز کھینچنا غلط ہے تو قرآن پاک کی وہ آیات کہ جن میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی غستاخی کرنے والوں کا انجام بد ذکر کیا گیا جیسے غزوہ تبوک کے موقع پر کچھ لوگ ایسے تھے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد میں جا بھی رہے تھے
और कह रहे थे वमा यदरी मुहम्मदुन बिलगैब, मुहम्मद अरबी को गैब की क्या खबर है। रसूल करीम अलैहिस्सलाम मदीना शरीफ तशरीफ लाए, सहाबा इकराम ने शिकायत की, कुरान की आयत नाजिल हुई और क्या कहने वाले थे, कुरान ने उसको भी बयान कर दिया और उसके बाद जवाब क्या देना है ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को बता दिया। वला इन सअलतहुम लयकूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नखूज़ु वनलअब कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्ताज़िऊन ला तअ'तज़िरू कद कफ़रतुम बादा ईमानिकुम। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया महबूब अगर तुम इनसे पूछोगे कि तुम ये मेरे इल्मे गैब पर हमले क्यों कर रहे थे तो वो कहेंगे हम तो बस अपना यूं ही वक्त पास करने के लिए हंसी मजाक कर रहे थे, ठट्टा कर रहे थे। सरकार अलैहिस्सलाम से रब ने कहा महबूब तुम ये कहना क्या, कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्ताज़िऊन, क्या ठट्टा करने के लिए अल्लाह और उसके रसूल और उसकी आयतें ही रह गई हैं। फिर कहा ला तअ'तज़िरू कद कफ़रतुम बादा ईमानिकुम, फरमा देना बहाने ना करो, तुम ईमान लाने के बाद फिर काफिर हो चुके हो। तो इससे एक बात समझ में आ गई कि इस्लाम के बाद भी लोग काफिर हो सकते हैं अपने कुफरियात की बुनियाद पर। इसीलिए कुरान कहता है वमन यरतद्द मिनकुम अन दीनिहि फयमुत वहुव काफिरुन फौलाइका हबितत अमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा। कुरान पाक ने कहा तुम में से जो अपने दीन से फिरे और वो कुफ्र की हालत में मरे तो वो सब के सब अमाल के बर्बाद शुदा अमाल वाले हैं और वो हमेशा जहन्नम में रहने वाले और नुकसान और घाटा उठाने वाले हैं। तो काफिर जो होता है वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत छोड़कर माबूदाने बातला के सामने सरनिगु हो जाए और उनकी परस्तरिश परस्तिश करे, इसी से बंदा काफिर नहीं होता, बल्कि ज़रूरियात दीन में से किसी भी ज़रूरी दीनी का इनकार कर बैठे तो वो काफिर हो जाता है। और वो भी काफिर हो जाता है कि जो किसी मुसलमान को छोटी छोटी बात पर मुशरिक करार दे। अब जैसे ये क्लिप पेश की गई है मौलवी तारिक मसूद की, जो एक मस्खरा है, हुआ मस्खरा तो शैतान, वो शैतान का जो है मस्खरा है, जब चाहता है शैतान उसके जरिए लोगों को जो है हंसाने का मौका दे दिया, हंसने हंसाने का मौका दे दिया करता है। तो वो तो एक शैतान, एक मस्खरे शैतान की मानिंद है। उसने ये कहा कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कब्र में जिंदा हैं, अगर कोई ये मानकर कि हुजूर दूर से ही सही लेकिन सुनते हैं, अगर ये अकीदा रख के पुकारता है या दुरूद पढ़ता है तो ऐसी सूरत में वो मुशरिक है। उस बदबख्ते जमाना से ये पूछा जाए क्या माज़ अल्लाह सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या कब्र शरीफ में जिंदा नहीं? यकीनन जिंदा है, और जब जिंदा है तो अकीदा जिंदगी का रखा जाएगा। कुरान की कितनी आयतें चाहिए और कुरान पाक के साथ साथ कितनी हदीसें चाहिए तुझे दलाइल में? पहले तू कम से कम इस दलील को क्लियर कर जो तू बात पेश कर रहा है, उस बात पर कोई दलील शरई तो ला। मैं बता रहा हूँ कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में जिंदा है। सबसे पहली दलील तो कुरान की मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, थे नहीं। जिसका इंतकाल हो जाता है उसके लिए थे का लफ्ज इस्तेमाल होता है, एक आसान सी बात। दूसरी बात यह है कि सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हदीस सही है, फरमाया कि इन्ना मिन अफजल अय्यामिकुम यौमल जुमअति फीही खुलिक आदम व फीही कुबिद व फीही नफखत व फीही साका फाक्सरु सलात अलैया फी फइन सलातकुम मारूज़त अलैया قالوا يا رسول الله كيف تعرض صلاتنا وقد ابرمت قال ان الله تبارك وتعالى حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء فنبي الله حي يرزق। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमे का दिन है, इसी में हजरत आदम पैदा हुए, इसी में विसाल हुआ, इसी में सूर फूका जाएगा, इसी में चिंगाड़ आएगी। और फरमाया जुमे के दिन कसरत के साथ मुझ पर दुरूद पेश किया करो, इसलिए कि तुम्हारा दुरूद मेरी बारगाह में लाया भी जाता है। और रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद फरमाते एक हदीस में मा मिन अहदिन युसल्लिमु अलैया इल्ला रद्दल्लाहु अलैया रूही हत्ता अरुद्द अलैहिस सलाम, फरमाया जब कोई मुझ पर सलाम भेजता है, मिन अहद कहीं से भी भेजे, मुतलकन फरमाया गया, तो फरमाया मैं उसके सलाम को सुनता भी हूँ
हत्ता अरुद्दा अलैहिस्सलाम और उसके सलाम का जवाब देता भी हूँ। ये दो हदीसें मैंने इसलिए पेश कर दी ताकि कोई गुमराह करने वाला ये ना कहे कि देखो इसमें हदीस में इन्होंने मौलाना ने खुद एतराफ किया है कि हम मुझ पर दुरूद पेश किया जाता है। इसलिए मैंने दूसरी हदीस पढ़ दी ताकि दोनों का मफहूम और मतलब समझ में आ जाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक हदीस सलाम के जवाब देने वाली भी है और दूसरी हदीस जो है सरकार अलैहिस्सलाम की कि मुझ पर दुरूद पेश किया जाता है इसकी भी है। सहाबा इकराम ने अर्ज की आका करीम अलैहिस्सलाम कैफा तुअरदु सलातुना अलैका वक़द अबरमता। हुजूर इंतकाल के बाद भी आप पर हमारा सलाम पेश किया जाएगा। तब मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेशक अल्लाह ताला ने जमीन पर हराम फरमा दिया है कि वो नबियों के जिस्मों को खाए तो सारे नबी अपनी कब्रों में जिंदा हैं। तो जब नबी जिंदा है तो जाहिर सी बात है अकीदा रखना होगा कि हमारे नबी कब्र में जिंदा और जिंदा इंसान सुना करता है। इसलिए आका करीम अलैहिस्सलाम जो है सुनते भी हैं और हमारी मदद भी फरमाया करते हैं। और मदद जो करते हैं वो बेजाते खुद नहीं बल्कि अल्लाह की अता से मदद फरमाया करते हैं। इंशाअल्लाह वक्त आएगा तो इस पर भी दलाइल दूंगा। लेकिन इतना याद रखिए अहले सुन्नत वल जमात कि हम फितना फैलाते नहीं, तर हकीकत फितना इन्होंने फैलाया है। अकायदे कुफरिया रखकर इस्लाम से ये बाहर हो गए और जब ये इस्लाम से बाहर हुए तो एक जो इस्लाम से बाहर हो चुका अकीदा कुफरिया की बुनियाद पर, मैंने पीछे भी कहा था आप भी कह रहा हूँ कि अशरफ अली थानवी वगैरह ये बिल्कुल पक्के काफिर हैं और इनको जो काफिर नहीं मानता हमारे नजदीक वो भी काफिर है। तो इस बुनियाद पर जो बंदा इस्लाम से निकलकर काफिर हो चुका उसके साथ तो शादी होगी नहीं। अगर बंदा नाम का मुसलमान है और सिर्फ हद गुमराही तक पहुंचा है और उसकी बदमजहबी और गुमराही हद कुफ्र तक नहीं पहुंची है तब भी उसके साथ शादी करने की शरीयत ने इजाजत नहीं दी। खुद सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं फला तुवाकिलूहुम वला तुशारिबूहुम वला तुजालिसूहुम वला तुनाकिहूहुम वइन मरिज़ू फला तअउदूहुम वइन मातू फला तुसल्लू अलैहिम। फरमाया ना इनके साथ खाओ ना पियो ना उठो ना बैठो ना इनके साथ शादियां करो, मर जाए नमाज जनाजा मत पढ़ो, बीमार हो जाए इनको देखने मत जाओ। तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, एक गुमराह के साथ जब सरकार अलैहिस्सलाम हदीस के जरिए शादी ना करने की इजाजत दे रहे हैं तो जो अशरफ अली थानवी वगैरह जो अपने अकायदे कुफरिया की बुनियाद पर काफिर हो चुके हैं और इनका कुफर आश्कार है, वाजे है, जाहिर है और इनके इबारते कुफर में मुतायन भी है, मुतबय्यन भी है, वाजे भी है और मुतायन भी है, उसके बावजूद भी अगर कोई ये कहे कि ये नफरत फैला रहे हैं तो हम नफरत नहीं बल्कि हम हक और बातिल के दरमियान फर्क कर रहे हैं और हक और बातिल के दरमियान फर्क करना एक आलिम की जिम्मेदारी है। हदीस पाक है सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इज़ा ज़हरत अल-फितन वल बिदअ वसुब्बा असहाबी फलयुज़हिरुल आलिम इल्मा। जब फितने पैदा हो बिदअतें जन्म ले नए नए मानी निकाले जाए मेरे सहाबा को और या मेरे सहाबा को गालियां दी जाए तो आलिम पर फर्ज आयन है कि अपने इल्म का इजहार करे। तो हमारी जिम्मेदारी इल्म का इजहार करना है, कुरान और हदीस पहुंचाना है। अब उसके बाद किसी को बुरा लगे तो हम बस इतना कहेंगे खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रजा दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु।